हेलो गाइज, आज हम अपने ट्रैक्टर को लेके आ चुके हैं खेत के अंदर और इसके पीछे हम हर्रो को अटैच करेंगे और फिर देखेंगे कि ये जो ट्रैक्टर है इस हर्रो को खींच भी पाएगा या फिर नहीं। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते हुए शुरू करते हैं। मौज कर दी वाह बेटे वाह, अरे वाह शेर तुम तो मौज कर दी।